अगर आपकी कार के सस्पेंशन से गड्ढों पर से गुजरते समय खटखट की आवाज आती है या मोड़ते समय खड़खड़ाहट होती है तो आमतौर पर इनमें से कोई एक वजह होती है। 5 समस्याएं। पहला, घिसे हुए कंट्रोल आर्म बुशिंग या बॉल जॉइंट। जब वे ढीले हो जाते हैं तो वे ऊबड़ खाबड़ सड़कों पर खटखट की आवाज और ज्यादा प्ले का कारण बनते हैं। दूसरा, वॉरेन टाई रॉक। जब उनमें प्ले आ जाता है बाशिए तो स्टीयरिंग व्हील मोड़ते समय आपको खटखट की आवाज सुनाई देगी। तीसरा, एक खराब स्वे बार लिंक। एक बार जब रबर बूट फट जाता है तो नमी अंदर चली जाती है जिससे जंग लग जाता है और शोर होता है। पॉप्स या टूटी हुई कॉइल स्प्रिंग। उम्र, जंग या गड्ढे उन्हें क्रैक कर सकते हैं जिससे तेज पॉप्स या खटखट की आवाज आती है, खासकर मोड़ों पर। 5वां, खराब कंपोनेंट शॉक एब्जॉर्बर है। वे सड़क के झटकों को ठीक से एब्जॉर्ब नहीं कर पाते जिससे तेज आवाज और ज्यादा उछाल होता है। समस्या की पुष्टि करने के लिए हर कोने पर बाउंस टेस्ट करें या कार को जैक से ऊपर उठाकर पहियों में प्ले की जांच करें।